अस्सलाम वालेकुम हज़रात, कैसे सब लोग। वेलकम बैक टू द ब्लॉग। और आज है मेरा 4th दिन ऑफ ब्लॉग का। और अभी तक तो कल मैं बर्थडे से आया हूँ। कल भाई लिटरली पे भाई हिजड़े आए थे, हिजड़े भाई जो मैं रिकॉर्ड है मेरा दांत पाक हो चुका है और खांसी मुझे बहुत ज़्यादा हो चुका है। जैसे कि मैंने वीडियो में इतनी बार खांसा है इतना बार खांसा भी तो मैं वापस आ गया। खांसी आ रहा है लेकिन कफ नहीं आ रहा है गाइस। और मेरे को जाना है डॉक्टर के पास। 10:30 बज गया है। अभी हम लोग बस नाश्ता करके निकलेंगे। नाश्ता करने का निकलने के बाद देखते हैं डॉक्टर को क्या करता है क्या नहीं। जल्दी जाना होगा 11 बजे तक तो शायद आपको मैं वहीं पे मिलता हूँ। मोबाइल टैग के पास है। बोलो सुबह कैसे लड़की उसका मोबाइल देखा वापस इधर का 2-3 दिन गया वो स्कूल जा रहा था फोन टाइम करके गया बुखार नहीं खांसी के लिए आना पड़ा। खांसी ऐसे बहुत खांस रहा था रात में एकदम सो जैसा आके सो गोदी में लेके 2 दिन से खांसी बढ़ा सनीचर से 2 दिन दवा दिया था खांसी और सर्दी स्कूल में किया कोल्ड में किया चलो पीछे रेडी वैसा हुआ ठंडा खांसी है सर्दी ठीक समय में हाथ ले दो लेकर आपका पास पड़ेगा
बैठ। सांस लेने में कोई तकलीफ हो रहा है? जोर से कौन से? आगे लो, आगे लो। कुछ कफ निकलते हैं? नाक से निकल रहा है। हाँ, नाक से निकल रहा था, रात में निकल रहा नाक से निकल, खांसी होता है मुंह से। निकाल रहा मगर निकल नहीं, नहीं मुंह से नहीं, जोर से खांसी के साथ कफ नहीं। क्या सीना में बहुत ब्रीजिंग है? इसका तो पहले कभी वो सब नहीं चला, इनहेलर वगैरह कभी नहीं चला, तो पंप्स नहीं। चलो निकल। घबराहट है कि हमें स्टार्ट हुआ ब्रीजिंग साउंड। ठंडा लग रहा है। फाइनली आ चुका हूँ। फाइनली आ चुका हूँ। 2 बज चुका है आते आते तो। और अभी तक देखो भाई 2 बज चुका है। 1 बजे आया था, 1 घंटा पड़ा हूँ, तुम लोग के पास आया हूँ ब्लॉग करने। अब देखता भैया क्या हो क्या नहीं, कुछ समझ नहीं आ रहा क्या करूँ क्या नहीं। एक ब्लॉग है भाई जिसमें मैंने दिन में 2 बजे शुरुआत की दिया और भैया मैं 6 बजे शुरुआत कर रहा हूँ बिकॉज ऑफ माई स्लीप। समझे? मैं बिकॉज ऑफ माई स्लीप की वजह से कर रहा था कि मेरा नींद ही ऐसे है कि मैं सोता हूँ तो उठता हूँ 8 बजे, सॉरी क्या बोल रहा हूँ 6 बजे। आज ज़्यादा आई इससे लगे जा रहा है, लगे जा, जब देखो साला लगे जा रहा। जब देखो भाई मैं 6 बजे उठता हूँ, कभी 6 बजे उठता हूँ, कभी वो बजे उठता हूँ। यार ऐसे कर करके तो साला दिन क्या खराब हो जाएगा। आपको भी मालूम होगा कि मेरे दिमागी हालात अच्छे नहीं है। और आज डॉक्टर से भी, अरे यार दूसरी मैं जगह पे मार रहा हूँ। सही डॉक्टर से अपॉइंटमेंट हो चुका है। अब आया कल नया व्लॉग, तो उसका लिए इंतज़ार करना। सो जो पब्लिक वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दो, चैनल प्लीज सब्सक्राइब कर दो।